जी, मेरा नाम इकबाल रहमान है। मैं डिस्ट्रिक्ट नौशहरा कोड़ा खटक से आया हूँ और मैंने इनका ऐड देखा था, तो उसके ज़रिए मैंने इनके साथ रब्ता किया। इससे पहले मैंने गर्दन का और शोल्डर का इलाज किया था पेशावर से मुख्तलिफ़ डॉक्टरों से, लेकिन कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ। तो आज मैंने इनसे कांटेक्ट किया और इनसे अपना इलाज किया, तो अभी काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ।